तो गाइस आज मैं आपको मिलवाने वाला हूँ एक ऐसे कैंपर से जिसने कैंपिंग में पीएचडी कर रखी थी, लेकिन नीचे अभी कुछ बंदे होते हैं। इधर ही मेरे पास। आ लिया आ लिया आ मत लिया। गिरने मत गिरने मत। बढ़िया बढ़िया बढ़िया। जा जा कूद जा पहले कूद जा। भाई मतलब लास्ट वाला बंदा भी कोने में बैठा है। अब तुम ये सीन देखो, हम इवेंट पर जाने के लिए बैठे थे। साला है बड़ा खतरनाक इंसान नंबर का। ओए पेड़ के पीछे बंदा था। क्या बोलूं मैं इस पे? क्या बोलूं क्या मैं इस पे? मैं कुछ बोल ही नहीं सकता।